वालकेश्वर में एक विंडो एसी का कंप्लेन था जिसमें कूलिंग नहीं हो रहा था। ये है ओरिजिनल कंपनी का एसी। इसमें गैस लीक भी हो चुका है और ये मशीन कई जगह से सड़ भी चुका है। इसके कंडेंसर कॉइल का कंडीशन बाहर से तो कम अंदर से पूरी तरीके से खराब हो गया है और कंप्रेसर का भी हालत कुछ ठीक नहीं है। कस्टमर को ये मशीन रिप्लेस करके नया मशीन लेने के लिए बोल दिया हूँ। फिर यहाँ से हम लोग आ जाते हैं एक एसी को सर्विस करने। ये है लॉयड कंपनी का इन्वर्टर एसी। इसको जेटवाश करना था। यहाँ पर मैं पहली बार आया हूँ। इन्होंने मेरे एक पुराने कस्टमर से नंबर लेके मुझे बुलाया था। तो इस एसी को भी सर्विस करने के बाद हम लोग यहाँ से चले जाते हैं अगले काम पर।